जैकलिन फर्नांडिस और बादशाह का गेंदा वाला फूल गाना आजकल बहुत ही लोकप्रिय हो रहा है। लोग इसे जब भी सुनते हैं मेस्मराइज हो जाते हैं और इस गाने को लगातार सुनते हैं। तभी तो 3 वीक्स में ही ये गाना पहुंच गया है 200 मिलियंस। आपको बता दें इस गाने का पवन सिंह कनेक्शन क्या है। जी हाँ, आजकल सोशल मीडिया पर एक अफवाह फैली है कि पवन सिंह और गेंदा फूल वाले गाने का कनेक्शन है। तो हम आपको बता दें कि कनेक्शन क्या है, क्या आप नहीं जानना चाहते। वैसे हम आपको बता दें कि पवन सिंह का एक गाना आया था होली पर जो अभी तक लोग गुनगुना रहे हैं, कमरिया हिला रही है। इस गाने को जिस सिंगर ने गाया था यानी कि पायल देव ने गाया था, उसी सिंगर ने गेंदा फूल वाला गाना गाया है। वैसे तो आपको बता दें कि बादशाह खान ने इसमें रैप सॉन्ग गाया है जो उसे उतनी पॉपुलरिटी नहीं मिल रही है जितना गेंदा फूल वाले वर्जन को मिल रही है। वैसे ये बंगाल का ट्रेडिशनल सॉन्ग है जिसे पायल देव ने अपनी आवाज़ दी है। अब आपको समझ में आया कि इसका पवन सिंह से कनेक्शन क्या है। वैसे आपको जाते जाते ये भी बता दें कि पायल देव को इसके लिए पवन सिंह ने कॉन्ग्रेचुलेट भी किया। पायल देव के साथ आगे चलकर पवन सिंह कई बॉलीवुड सॉन्ग गाने वाले हैं, ऐसा पवन सिंह ने खुद कहा है। तो भाई अब जिसके साथ वो आगे अपनी इतनी ट्यूनिंग बढ़ाने वाली हैं उसके साथ थैंक्स करना बनता ही है। वैसे पवन सिंह और गेंदा फूल वाला कनेक्शन यकीन है आपको ज़रूर पसंद आया होगा। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।